ऑप्टिक्स का इतना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जिसके पीछे न्यूटन, हाइगेंस, ह्यूजेंस, डी ब्रॉगली, आइंस्टाइन जैसे तमाम साइंटिस्ट ने अपने सालों की मेहनत लगाई और सिर्फ ये जानने के लिए दैट व्हाट इज द नेचर ऑफ लाइट, दैट इज अ पार्टिकल और अ वेव। और इन्हीं के बदौलत आज हम जान पाए हैं दैट लाइट एक वेव है और एक पार्टिकल भी, एट द सेम टाइम वो एक वेव भी है और एक पार्टिकल भी। और इसे ही हम बोलते हैं द डुअल नेचर ऑफ लाइट, जिसके एक नेचर को, पार्टिकल नेचर को आज हम एक प्रैक्टिकल के बेसिस पे जानने वाले हैं। जिस तरह से पार्टिकल की बनी हुई एक फुटबॉल जब किसी एंगल पे इलास्टिक कोलिजन करती है तो उस ही एंगल पे वापस रिफ्लेक्ट कर जाती है। जिस तरह से इस सेटअप में अगर मैं किसी लाइट को इस मिरर पे 150 डिग्री का एंगल पे इंसिडेंट कराता हूं तो इसकी रिफ्लेक्टेड रे भी 150 डिग्री के एंगल पे रिफ्लेक्ट होती है। अगर मैं एंगल को 130 डिग्री कर दूं तो ये रिफ्लेक्टेड रे भी 130 डिग्री पे जाती है। अगर मैं इसको 90 कर दूं देन रिफ्लेक्टेड रे जिस पाथ से आई थी उसी पाथ पे वापस चली जाती है। तो इन द फिनोमेना ऑफ रिफ्लेक्शन हैंस प्रूव दैट आई ऑलवेज बी इक्वल आर। तो ये था पार्टिकल नेचर और इसके वेव नेचर को हम जानेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए कीप लर्निंग विद फॉर्मालियंस।